बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और पैरव कहने लगेंगे कि अगर हमें कहीं फिर दुनिया में पलटना मिले तो हम भी उनसे इसी तरह अलग हो जाएंगे जिस तरह ऐन वक्त पर ये लोग हमसे अलग हो गए। यूं ही खुदा उनके आमाल को दिखाएगा जो उन्हें पास दिखाई देंगे और फिर भला कब वो दोजख से निकल सकते हैं। ऐ लोगों, जो कुछ ज़मीन में है उसमें से हलाल व पाकीज़ा चीज़ शौक़ से खाओ और शैतान के कदम ब कदम न चलो, वो तो तुम्हारा ज़ाहिर बज़ाहिर दुश्मन है। वह तो तुम्हें बुराई और बदकारी ही का हुक्म करेगा और ये चाहेगा कि तुम बेजाने बूझे खुदा पर बहतान बांधो।